नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल चमत्कारी ज्ञान में। मैं हूं ज्योति। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चमत्कारी ज्ञान चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, 2 मार्च 2018 शुक्रवार को शुक्र ग्रह मीन राशि में गोचर करेगा। क्योंकि शुक्र मीन राशि में उच्च भाव में होते हैं तो मीन राशि के जातकों पर शुक्र के इस गोचर का अधिक प्रभाव पड़ेगा। तो आइए जानते हैं समस्त 12 राशियों पर शुक्र के गोचर का कैसा असर रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि वालों की। मेष राशि वालों, शुक्र ग्रह आपके 12वें भाव में गोचर करेगा। इसके फलस्वरूप आत्मबल में वृद्धि होगी और आप विरोधियों पर भी हावी रहेंगे। पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। हर्ष और उल्लास के लिए जीवन साथी, परिजन या दोस्तों के साथ बाहर जाने की योजना बन सकती है। वृषभ राशि वालों, शुक्र के आपकी राशि से 11वें भाव में गोचर करने से सुखद योग बनेंगे। सामाजिक मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। इस दौरान आप कई सामाजिक कार्यों में सक्रिय होंगे। मेलजोल बढ़ेगा। सबसे खास बात है कि शुक्र के इस गोचर के दौरान आपकी वह इच्छा पूरी होने वाली है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। इस अवधि में आपको वह सफलता प्राप्त होगी। जीवन साथी या बिजनेस पार्टनर की मदद से आपको लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। मिथुन राशि वालों, शुक्र का ये गोचर आपके लिए मिश्रित परिणाम लेकर आया है। आपकी राशि से शुक्र 10वें भाव में स्थित रहेंगे। इस दौरान प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में अच्छे और कड़वे दोनों तरह के नतीजे देखने को मिलेंगे। कार्यस्थल पर लगातार प्रयास करते रहें। आप परिवार को भरपूर समय देंगे जिससे आपके पारिवारिक रिश्ते और भी मजबूत होंगे। कर्क राशि वालों, शुक्र आपकी राशि के 9वें भाव में गोचर कर रहा है। इसके फलस्वरूप आमदनी में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और साथ ही कार्यस्थल पर कोई शुभ समाचार मिलेगा। शुक्र के इस गोचर के दौरान भाग्य पूरी तरह से आपके साथ रहेगा। इस अवधि में आप जहां चाहेंगे वहां आपको सफलता प्राप्त होगी। प्रियजनों के साथ पिकनिक पर जा सकते हैं। सिंह राशि वालों, शुक्र आपकी राशि के 8वें भाव में गोचर करेगा। 8वें भाव में मंगल के पहले से मौजूद होने की वजह से शुक्र का ये गोचर आपके लिए उतना लाभकारी नहीं रहेगा। शुक्र और मंगल एक ही भाव में होने से स्वयं पर नियंत्रण रखें। आपकी सेहत में गिरावट आ सकती है तो स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। शुक्र के इस गोचर के फलस्वरूप आमदनी में वृद्धि होगी। हालांकि आमदनी बढ़ने से खर्चे भी उतने ही बढ़ेंगे, तो ध्यान रखें। कन्या राशि वालों, शुक्र आपकी राशि से 7वें भाव में गोचर करेगा। इस दौरान जीवन साथी या प्रियतमा के साथ प्यार और तकरार होगी। एक और जहां प्यार बढ़ेगा वहीं दूसरी ओर छोटी मोटी बातों को लेकर विवाद हो सकता है। जीवन साथी को खुश रखने के लिए समय प्राप्त होगा। पारिवारिक जीवन में विवादों से बचने की कोशिश करें वरना बेवजह तनाव रहेगा। तो ऐसी परिस्थितियों में धैर्य से काम लें। शुक्र के गोचर के दौरान आपकी सेहत खराब रह सकती है तो सेहत का भी ध्यान रखिए। कन्या राशि वालों, तुला राशि वालों, शुक्र का मीन राशि में होने वाला गोचर तुला राशि के जातकों के लिए कई मामलों में लाभकारी रहेगा। इस दौरान शुक्र आपकी राशि से 6वें भाव में गोचर करेगा। पारिवारिक जीवन से जुड़े सभी मामलों में जीत आपको मिलेगी। परिजन और दोस्तों के साथ लंबी दूरी की यात्रा की योजना बन सकती है। इस दौरान आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। निवेश और धन से संबंधित सभी मामलों में सावधानी बरतने की जरूरत है। ध्यान रखें, समय सामान्य रहेगा। वृश्चिक राशि वालों, शुक्र का मीन राशि में गोचर वृश्चिक राशि के जातकों के प्रेम संबंधों के लिए बेहद अनुकूल रहेगा। आपकी राशि से शुक्र 5वें भाव में संचरण करेंगे तो आपका अधिक झुकाव जीवन साथी की ओर बढ़ेगा। रिश्तों में गर्माहट रहेगी। प्यार एवं आपसी लगाव बढ़ेगा। नौकरी पेशे से जुड़े जातकों को अच्छी खबर मिलेगी। आमदनी में वृद्धि की पूरी संभावना है। आखिरी में सबसे खास बात, अविवाहित जातकों के लिए लव मैरिज पूरी होने की संभावना बन रही है। धनु राशि वालों, इस गोचर के दौरान शुक्र ग्रह आपकी राशि से 4थे भाव में संचरण करेंगे। घर में मतभेद होने से टकराव बढ़ेगा। विवाद के हालात पैदा होंगे तो इस समय में जल्दबाजी से कोई भी निर्णय ना लें। धैर्य बनाए रखें। जो लोग कार खरीदने की सोच रहे हैं वे 2 मार्च के बाद निवेश कर सकते हैं। निवेश के लिए इसके बाद का समय बहुत शुभ रहेगा। मकर राशि वालों, इस गोचर के दौरान शुक्र आपकी राशि से 3रे भाव में स्थित होगा। ये समय प्रोफेशनल लाइफ के लिए बेहद अनुकूल रहेगा। कड़ी मेहनत के अच्छे परिणाम प्राप्त मिलेंगे। तरक्की होगी क्योंकि आपका ये फैसला निकट भविष्य में आपके लिए बेहद लाभकारी होगा, तो समय अच्छा रहेगा। कुंभ राशि वालों, इस गोचर के दौरान शुक्र आपकी राशि से 2रे भाव में स्थित रहेगा। शुक्र की यह स्थिति आपके घर में शादी या कोई अन्य मांगलिक कार्य संपन्न करवा सकती है। शुक्र के प्रभाव से आप हर वक्त ऊर्जा उत्साह से भरपूर रहेंगे। खर्चे भी बढ़ेंगे, इसलिए आर्थिक मामलों में ध्यान देने की जरूरत है। परिवार में किसी के साथ विवाद हो सकता है तो वाणी पर नियंत्रण रखेंगे तो शुभ समाचार प्राप्त होंगे।
वे लोग जो अपनी प्रॉपर्टी के बिजनेस से जुड़े हैं या फिर अपनी संपत्ति बेचने के बारे में विचार कर रहे हैं, कुंभ राशि के जातक उन्हें अच्छा लाभ मिल सकता है, तो समय शुभ रहेगा। मीन राशि वालों, शुक्र का गोचर आपकी राशि में होगा और ये आपके लगन भाव में स्थित होगा। शुक्र के प्रभाव से आप मानसिक रूप से बेहद अच्छा एवं स्वयं को ऊर्जावान महसूस करेंगे। वे लोग जिनका पहले से प्रेम प्रसंग चल रहा है, उनके लिए समय अच्छा रहेगा। इस दौरान आप अपने लव पार्टनर को अपना लाइफ पार्टनर बनाने की दिशा में आगे बढ़ेंगे, यानी आप लव मैरिज कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन में शांति बनी रहेगी। प्रोफेशन और करियर को लेकर आपकी सोच एवं इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी होगी। ऑफिस के अंदर आपकी कार्य क्षमता में लगातार सुधार देखने को मिलेगा। समय अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन प्रेस करें और हमारे चैनल चमत्कारी ज्ञान को भी अभी सब्सक्राइब कर लें और इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें।